हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल करंटपुर में। दोस्तों, एक कंफ्यूजन और है सभी दोस्तों की कि जो आरआरबी की तरफ से नोटिस आया है और जो मैंने वीडियो में भी बनाकर डाला था कि हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक क्या होती हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना, आपको डेफिनेटली पूरी जानकारी प्राप्त हो जाएगी जो कि आपकी एनटीपीसी की टाइपिंग में बहुत ज्यादा मदद करने वाली है। आप लोग देख सकते हैं कि मैं टाइपिंग बाबा की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैं टाइपिंग बाबा की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, देख सकते हैं आप लोग। और मैंने अभी टाइपिंग किया हुआ था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी स्पीड, जो कि अपने आरआरबी में यही फॉर्मूला लगना है, 5% मिस्टेक आर इग्नोरेबल वाला। मैंने यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग की 16 मिस्टेक मैंने की थी जो वहाँ पर कैलकुलेट हुई है। 4 मिस्टेक मेरी फुल मिस्टेक थी और 25 हाफ मिस्टेक थी, तो टोटल मिलाकर मिस्टेक कितनी हुई, 16.5 मिस्टेक हुई। और जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने 42.38 WPM की स्पीड हासिल की थी। उसके हिसाब से मुझे 21 वर्ड की छूट मिली थी, जो कि यहाँ पर 16 वर्ड मैंने गलत किए थे तो इस 21 से बहुत कम है, इसलिए यहाँ पर 100% एक्यूरेसी मेरी शो हो रही है। अब चलते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि फुल मिस्टेक क्या है और आपकी हाफ मिस्टेक क्या है। तो यहाँ पर देखिए लिखा भी हुआ है साफ साफ कि यू आर टाइप्ड पैराग्राफ। फुल मिस्टेक जो रेड है वो फुल मिस्टेक है, जैसे कि ये हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया कसरा, ठीक है। लिखना क्या चाहिए, कच्चा लिखना चाहिए, और यहाँ पर कसरा लिख गया, ठीक है। यहाँ पर पूरा मिस्टेक क्यों माना गया, क्योंकि छा छत्री होता है जो वो 2 अक्षरों से मिलकर बनता है। मैं हिंदी में बता रहा हूँ, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये पूरा वर्ड गलत माना गया है, ठीक। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि हाफ मिस्टेक में यहाँ पर लिखा हुआ कि ब्लूटेक है, तो यहाँ पर देखते हैं पहला ही अक्षर आप लोगों को समझ में आ गया। घूमते को मैंने क्या लिख दिया, घूमते, ठीक है। अब यहाँ पर हाफ मिस्टेक क्यों है, देखिए मात्रा मैंने बिल्कुल सही चढ़ाई है, माँ बिल्कुल सही लिखा है, ता भी बिल्कुल सही लिखा, मात्रा भी ता की बिल्कुल सही चढ़ाई है। मैंने गलती क्या कर दी, यहाँ पर घा की जगह गा कर दिया है, तो ये क्या हो गया, हाफ मिस्टेक में आपका गिना जाएगा। यानी कि अगर आप इंग्लिश टाइपिंग कर रहे हैं और जैसे कि ABCD आपको 4 अक्षर लिखना है और आपने ABCD न लिखकर ACCD लिख दिया है, यानी B की जगह C लिख दिया है, तो आपका क्या माना जाएगा, आपका हाफ मिस्टेक माना जाएगा। आशा करता हूँ कि ये भी वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो कमेंट में बता देना कि समझ में आ गया, और अगर समझ में ना आया हो तो ये भी बता देना कि अभी समझ में नहीं आया है, तो मैं दोबारा भी वीडियो बनाकर आपको समझाने का प्रयास करूंगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।